हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है साउंड ऑफ डबल ई एंड ई ए। डबल ई का साउंड होता है ई और ई ए का साउंड भी ई होता है और कभी कभी ए भी होता है। जब भी दो वॉवल साथ में मिलते हैं तब सबसे पहला जो वॉवल होता है साउंड उसका ले लेते हैं, से डबल ही हो चाहे ई ए हो, साउंड ई ही लिया जाएगा। ये 80% केसेस में होता है ई ए के टाइम कि वो ई ही साउंड ले जाता है, 20% केसेस में उसका साउंड चेंज हो जाता है। सबसे पहले हम देखते हैं वर्ड्स ऑफ डबल ई। स्लीप, डीप, स्वीट, डीप, फील, वीक, बीइंग, सीइंग, बीज। यहाँ पे देखिए बड़ी ई का साउंड आ रहा है ई। नेक्स्ट है हमारा वर्ड्स ऑफ ई ए। ई ए का साउंड 80% केसेस में ई होता है, बड़ा ई, लॉन्ग ई, जैसे मीन, टी, हीट, मीट, स्टिंग, ईस्ट, टीच, बीच एंड सीट। कुछ एक्सेप्शनल वर्ड्स होते हैं जिसमें ई ए का साउंड ए हो जाता है, जैसे ग्रेट, ब्रेड, थ्रेड, हेड, ब्रेक। यहाँ पे देखिए ई ए का साउंड ए। कुछ वर्ड्स में ऐसा होता है कि उसका साउंड ए हो जाता है। अब ये थर्ड रूल है ई ए का। जब भी ई ए आर के साथ ज्वाइन होता है तो उसका साउंड होता है ईयर। इट साउंड्स लाइक ईयर। अब हम उस ईयर को उसके आगे एक कॉन्सोनेंट ऐड करेंगे तो कैसा साउंड होता है? फ प्लस ईयर फेयर, ह प्लस ईयर हियर, ब प्लस ईयर बियर, ड प्लस ईयर डियर। यहाँ पे ईयर ये साउंड हो जाता है ई। डीर नहीं होता डियर, डीर नहीं होता बियर। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।